आखिर कुत्ते ने कैसे बचाई अपने मालिक की जान, तो देखते हैं इस वीडियो में। एक आदमी सड़क के किनारे दौड़ रहा था, तभी उसके पास एक दौड़ता हुआ कुत्ता आया और वो कुत्ता उस आदमी के चारों तरफ घूमने लग गया। तभी वो आदमी समझ गया कि ये कुत्ता मुझे कुछ बताना चाहता है और वो आदमी उस कुत्ते के पीछे पीछे दौड़ पड़ा और वो कुत्ता जहाँ पर कुत्ता गया वहीं पर वो आदमी चला गया और वहाँ जाकर देखा तो एक बूढ़ा व्यक्ति जो कि उस कुत्ते का मालिक है वो सड़क पर किसी कारण बेहोश होकर गिर पड़ा था। तभी उस आदमी ने उस आदमी को उठाया और हॉस्पिटल लेकर गया और हॉस्पिटल ले जाने पर वहाँ पर डॉक्टर से उसका इलाज कराया और उसकी जान बच गई। तो आखिर देखिए, एक कुत्ते के कारण उसके मालिक की जान बच गई, तो कुत्ते के इस नेक काम के लिए वीडियो को एक लाइक तो करना ज़रूरी है।